औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आज हमारे पास फोर्ड की एक फिगो आई है। इसमें प्रॉब्लम है, कस्टमर का कहना है ये गाड़ी बंद हो जाती है बार बार। अब हम देखेंगे, पहले हम स्कैन करेंगे, दिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप। अब हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे, पहले देखेंगे क्योंकि इसमें आरपीएम भी प्रॉब्लम हो जाती है। आरपीएम प्रॉब्लम भी है क्योंकि ये ऊपर नीचे होता है। आप देख सकते हो आरपीएम इसका, ये पहले 1000 होता है, फिर 750, 850। अब हम पहले स्कैन करेंगे गाड़ी, दिखाएंगे कौन से कोड आ रहे हैं इसमें। ये हमने स्कैन किए हैं, अब आपको दिखाएंगे हम। ये देख सकते हो नॉक सेंसर की प्रॉब्लम आ रही है। नॉक, सिलेंडर 4 मिसफायर, सिलेंडर 3 मिसफायर। अब हम इस पे काम करेंगे। आप देख सकते हो, आप इधर आ जा। ये देख सकते हो कितनी मैली है थ्रॉटल बॉडी इसकी। जब से ये गाड़ी कंपनी से निकली है तब से ये साफ ही नहीं हुई है, देख सकते हो। रुका, देखेंगे ये मिसफायर क्यों दिखा रही थी। पहले सिलेंडर 4 खोलेंगे। ओह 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 ओह, ये देख सकते हो क्योंकि ये हीट हुई है गाड़ी, इसलिए ये लाल दिखा रही है। एक मिनट, ये आप देख सकते हो कितने मैली है ये पूरा साफ करेंगे हम। ये आप देख सकते हो ये पूरा साफ हमने किया है, थ्रॉटल बॉडी अंदर से और बाहर से भी। हाँ, पूरा क्लीन हमने किया है और मैप सेंसर भी साफ किया है इसका। हाँ, अच्छा, मैप सेंसर फिट करेंगे। हाँ, दिखाएंगे आपको। हाँ, ये देख सकते हो। सिस्टम, अब हम थ्रॉटल इसका फिट करेंगे। हाँ, देख सकते हो। पहले ऐसा चला, ये आप देख सकते हो। चार बोल्ट होते हैं इसमें। है स्टॉप, सुनो। स्टॉप, देख सकते हो, ये आप देख सकते हो ये नॉक सेंसर का कपलर है क्योंकि इसका भी कोड आ रहा था, ये बाहर ही है। बस ओके। अब हम ओरिजिनल एनजीके के प्लग डालेंगे इसमें क्योंकि पुराने प्लग का है। ये अपने इसके, अब हम एनजीके के डाल रहे हैं। हाँ, अब पहले फिर से स्कैन करेंगे हम।
क्योंकि हमने ये ओके लगाए इसमें थ्रोटल वोटल और प्लग व्लग भी लगाए इसमें PCM ट्रबल कोड रेगुलेटर बंद, गाड़ी बंद करो, इसमें स्विच लगा के रखो। हाँ, खाली स्विच लगा के रखो बस। अब कोड डिलीट करेंगे हम पहले। यस ओके, नो ट्रबल कोड, फिर से चेक करेंगे। नो ट्रबल कोड, कर सकते स्टार्ट भी। गाड़ी स्टार्ट करो फिर से, स्विच स्टार्ट वापस पात लाग भी। हाँ फिर से स्कैन मारेंगे, नो ट्रबल कोड। ये आप देख सकते हो इंजन स्पीड इसकी, इंजन RPM कितना है। अब हम इसमें थ्रोटल रिसेट मारेंगे। हाँ, क्योंकि इसका RPM बहुत ज़्यादा हुआ है, दिखा गया आपको। बस आई थी नज़दीक वहाँ, ये आप देख सकते हो RPM इसका नज़दीक हमें। बस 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 ऐसे बैक। अब हम इसमें रिसेट मारेंगे, पहले कोड देखेंगे, कोड मत है कोई, थ्रोटल का कोड आ रहा है। गाड़ी बंद करो, एक में स्विच लगा के रखो, ऐसे ही रखो, बस स्विच लगा के रखो। ओके डिलीट करेंगे पहले ये कोड। यस क्लियर फॉल्ट कोड। ओके अब हमको जाना है स्पेशल फंक्शन में, सर्विस में जाना है। ओके थोड़ा सा इथन बस ये तो बस था। ये टाइम ले रहा है थोड़ा, स्विच चलेगी। स्विच अब हमको फोर्ड में जाना है, फोर्ड। ओके ओके यस रिसेट ECM PCM। ओके ये हो गई रिसेट। यस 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 ओके यस बैक। फिर से स्कैन मारेंगे। ओके ओके कार से स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट करो। ऑटोमेटिक
ओके ओके। पीछे हम रीड ट्रबल कोड। गाड़ी बंद करो एक मिनट, स्विच लगा के रखो, स्विच लगा के रखो। चलिए ट्रबल कोड, यस। रीड ट्रबल कोड, नो ट्रबल कोड। कर से स्टार्ट भी, नो ट्रबल कोड। फिर से इंजन देखेंगे, स्पीड दिखेंगे, कुछ भी इंजन आरपीएम खुद को बताएंगे। इंजन आरपीएम कैसा इंजन ये देख सकते हो, ये हो गई इसकी इंजन स्पीड, एकदम क्लियर हो गया है। ये जरा एक्सीलेटर मारो अंदर से, छोड़ो बस। एकदम गाड़ी ओके हो गई है, स्लो भी होगी गाड़ी अब। ये फोर्ड की फिगो थी, पेट्रोल वर्जन। कोई चेक लाइट वक लाइट नहीं है इसमें। आरपीएम भी अब सही हो रहा है, पहले आरपीएम ऊपर नीचे दिखा रहा था, आरपीएम भी सही है अब, ये देख सकते हो। फोर्ड की गाड़ी थी ये। अब हम इसमें ट्राई वाई मारेंगे और ऑयल, पहले हम ऑयल इसमें चेंज करेंगे, ऑयल दिखाएंगे आपको, ऑयल कौन सा डालेंगे इसमें। गाड़ी है 2012 मॉडल है।